ये बच्चों की टॉफी खा लेती हूँ। यार आज बहुत भूख लगी है। बच्चे आ जाते हैं, बच्चों की कोई भी चीज़ खाने का मन करता है तो बच्चे आ जाते हैं। एक माँ बच्चों की कोई चीज़ नहीं खा सकती, क्या करूँ अब मैं। चलो मैं चॉकलेट भी नहीं खा सकती, अगर चॉकलेट खाने लगी तो शायद फिर से दालिया आ जाए, तो मैं क्या करूँ। ऐसा कर लेती हूँ, बच्चों की कोई चीज़ नहीं खा सकती तो मैं बनाना ही खा लेती हूँ। बनाना लेकर के आती हूँ। बनाना ले आई हूँ, बनाना ही खा लेती हूँ जब तक दालिया आए। वो नहीं मांगेगी तो मैं खा लेती हूँ, मुझे भूख लगी है। हम्म क्या करूँ, बहुत भूख लगी है और बच्चों की कोई चीज़ खाने का मन है। जब भी कुछ खाती हूँ तो दालिया आ जाती है यार, मैं कुछ नहीं कर सकती। अब मैं क्या करूँ, चलो ऐसे करती हूँ, दालिया जब तक खेलने के लिए जाती है तो मैं उसकी स्ट्रॉबेरी खा लेती हूँ जो मुझे बहुत पसंद है। और दालिया मुझे कभी देती ही नहीं, अब दालिया नहीं है तो मैं खा लेती हूँ। चलो फिर स्ट्रॉबेरी लेकर के आते हैं। चलो मुझे एक ही स्ट्रॉबेरी मिली है दालिया की, बट मुझे बहुत पसंद है तो ऐसा करती हूँ, ये काट देती हूँ और मैं इसको ही खा लेती हूँ क्योंकि मुझे बहुत पसंद है तो मैं खा तो सकती हूँ ना। खा लेते हैं चलो। यार क्या करूँ, बहुत भूख लगी है, बच्चों को कोई चीज नहीं खा सकती। जब भी खाने लगती हूँ तो दालिया फट से आ जाती है और बोलती है मामा, पहले ही बोल देती है, मुझे बहुत डर लगता है। तो अब मैं क्या करूँ, चलो ऐसे करते हैं, हम अपना ही खाना खा लेंगे। लेकिन अभी खाना खाने का मन नहीं है तो मैं नहीं खाऊंगी। अभी क्या करती हूँ, हाँ मैंने आज ब्रश ही नहीं किया, मैं ब्रश करना ही भूल गई। चलो फिर बाथरूम में चलते हैं और पहले ब्रश करके आते हैं और फिर देखते हैं हम क्या खाएंगे। तो चलो जी, हम आ गए हैं बाथरूम में और अपना पेस्ट कर लेते हैं अभी। तो ये रहा मेरा ब्रश जो ग्रीन कलर का है, और ये रहा मेरा पेस्ट। और यार लेकिन मुझे तो ये वाला पेस्ट बहुत ज्यादा पसंद है, पर ये पेस्ट है दालिया का। तो ऐसा करते हैं, जब तक दालिया यहाँ पर नहीं है हम दालिया का पेस्ट कर लेते हैं। नहीं दालिया नहीं है तो हम दालिया का पेस्ट कर लेते हैं। चलो, तो मुझे मिला है दालिया का पेस्ट और दालिया घर पर नहीं है, मैं दालिया का ही पेस्ट कर लेती हूँ क्योंकि मुझे बच्चों की चीजें बहुत ज्यादा पसंद है। तो ये लगा लिया है मैंने पेस्ट और अभी मैं कर लेती हूँ क्योंकि दालिया घर पे नहीं है। तो चलो, दालिया नहीं है, जल्दी से कर लेते हैं जब तक दालिया आए। यार मैं क्या करूं, जब भी कोई काम करने लगती हूँ तो दालिया फटाक से आ जाती है। उसको हर चीज का पता चल जाता है कि मामा मेरी चीज अभी यूज करने लगी है, तो मैं क्या करूं। और दोस्तों, आज मेरी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई हो रही है और मुझे जरूरत है किसी कोल्ड क्रीम की। तो मेरे पास तो कोल्ड क्रीम नहीं है, तो ऐसा करते हैं फिर दालिया की क्रीम को लगा लेते हैं। जब तक दालिया घर पर नहीं है तो आइए फिर चलो चलते हैं दालिया की क्रीम को लेने। दोस्तों, तो ये मिल गई है मुझे दालिया की क्रीम, और जब तक दालिया घर पर आती है तो मैं उसकी ये वाली क्रीम यूज कर लेती हूँ और मेरी स्किन बहुत ज्यादा जबरदस्त होने वाली है। तो चलो फिर चलते हैं, यूज कर लेते हैं, भर भर के लगाएंगे। तो ये देखिए, मैंने ले ली है इतनी सारी क्रीम और चलो फिर यूज करते हैं। नो, दिस इज माई, दिस इज माई, दिस इज माई, दिस इज माई कोल्ड क्रीम। आपके पास आज तो मैं बच गई हूँ, आज तो मैंने बोल दिया नो दिस इज माई, दिस इज माई। तो दालिया यहाँ से जा चुकी है। और जरा वीडियो के एंड में जरूर बताइएगा कि आपको मेरा कोल्ड क्रीम वाला फेस कैसा लगा है, जरा ध्यान से देखिएगा। अब मेरा फेस बहुत ज्यादा सॉफ्ट हो गया है और मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद है, लेकिन ये वाली क्रीम तो दालिया को बिल्कुल भी पता नहीं चला है। तो आप लोग भी ऐसे ही कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी है हमारी ये वीडियो।